वेलकम टू शीतल्स डेली रसोई दोस्तों 95 परसेंट लोग कच्ची हल्दी की सब्जी बनाने का सही तरीका नहीं जानते हैं तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ कि ऐसे बनती है हल्दी आज हम हल्दी की सब्जी बनाएंगे राजस्थानी तरीके से और बिल्कुल परफेक्शन के साथ कच्ची हल्दी सर्दियों में बनाई जाने वाली सबसे हेल्थी सब्जी है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद है बाजार से हल्दी खरीदते समय ये ध्यान रखें कि हल्दी हरी या सफेद रंग की ना हो एकदम पीली दिखने वाली ताजा हल्दी ही खरीदे हमने यहाँ करीब 250 ग्राम हल्दी ली है इस तरह इसे छिल कर अच्छी तरह पानी से धो देंगे और कपड़े से पोंछकर कर सुखा लेंगे हल्दी पर पानी बिल्कुल भी ना रहने दें। अब हम इसे कद्दूकस कर लेंगे कुछ लोग हल्दी को काट कर भी बनाते हैं लेकिन पारंपरिक तरीके से बनाई जाने वाली हल्दी की सब्जी को कद्दूकस करके ही बनाया जाता है हम बड़े वाले छेद से ही हल्दी को कसेंगे बारीक छेद से कसने पर हल्दी फ्राई करते वक्त ज्यादा चिपकेगी हम 250 ग्राम घी ले रहे हैं दोस्तों क्या आपको पता है कि हल्दी की सब्जी को घी में ही क्यों बनाते हैं? क्योंकि जैसी वसायुक्त चीजों में खुलकर हमारे शरीर को बहुत फायदा पहुँचाता है दोस्तों आपको घी देखने में बहुत ज्यादा लग रहा होगा वो इसलिए कि हल्दी कम घी में सेकने पर कढ़ाई पे चिपकने लगती है और हल्दी की गर्म तासीर को घी ही कम कर सकता है फ्राई होने के बाद हम वैसे भी एक्स्ट्रा घी को छानकर अलग कर ही लेंगे और उसी घी को वापस यूज करके बाकी की सब्जी बनाएंगे इस तरह से लगातार चलाते हुए हमें हल्दी को फ्राई करना है हमें हल्दी को तब तक चलाते रहना है जब तक कि वह हल्के भूरे रंग की ना हो जाए अच्छी तरह से सिक जाने पर हल्दी और घी पूरी तरह अलग हो जाएंगे और फिर हम इसे छानकर घी और सीकी हुई हल्दी को अलग कर लेंगे यहाँ मैं एक टिप देती हूँ दोस्तों आप इस तरह से हल्दी को सेक कर करीब एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं जब भी आपको वापस से ये सब्ज़ी बनानी हो तो ग्रेवी बनाकर हल्दी मिला सकते हैं ये देखिए हमारी हल्दी सीख चुकी है यहाँ हमने दो कप ताज़ा दही लिया है जो बिल्कुल खट्टा नहीं है इसमें हमने दो चम्मच लाल मिर्च और दो चम्मच धनिया पाउडर मिला लिया है इसमें हम अभी नमक नहीं मिलाएंगे और हल्दी की सब्जी में हल्दी मिलाने की तो ज़रूरत ही नहीं है इसे अच्छी तरह से फैट कर मिला लेंगे यहाँ हमने हल्दी सीखने के बाद का बचा हुआ घी वापस काम में ले लिया है इसमें हम आधा कप काजू फ्राई करके निकाल लेंगे काजू को हल्का गुलाबी होने तक ही फ्राई करेंगे अब इसमें 200 ग्राम के करीब फूल गोभी के टुकड़ों को फ्राई करेंगे गोभी को आधा पकने तक ही फ्राई करना है उसे ज्यादा फ्राई नहीं करना है यहाँ हम कुछ साबुत गर्म मसाले लेंगे दो तो तेज पत्ता एक बड़ी इलायची दो दालचीनी के छोटे टुकड़े और चार लौंग डाल देंगे एक चम्मच जीरा और एक चौथाई चम्मच हिंग मिला लेंगे अब इसमें दो बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे अब एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च मिलाएंगे प्याज को हल्का गुनाबी होने तक भुनेंगे। अब इसमें एक कली लहसुन और एक इंच अदरक के टुकड़े का पेस्ट मिला लेंगे मैंने इनको कूट कर पेस्ट बनाया है आप चाहे तो मिक्सी में भी पेस्ट बना सकते हैं इन्हें करीब एक मिनट तक भून लेंगे अब हम इसमें दो तो फाइनली चॉप्ड टमाटर मिलाएंगे टमाटर को भी करीब एक मिनट तक भूनेंगे अब हम इसमें दही का पेस्ट मिला लेंगे और उसे उबाल आने तक लगातार चलाते रहेंगे हमें रुकना नहीं है नहीं तो दही फट सकता है उबाल आने पर इसमें आधा कप मटर मिला लेंगे अब हमने जो काजू और गोभी फ्राई करके रखे हुए थे वे भी मिला लेंगे अब हमें इसमें फ्राई की हुई हल्दी मिलानी है हम इसमें एक चौथाई कप किशमिश भी मिला रहे हैं किशमिश पूरी तरह ऑप्शनल है आपको किशमिश पसंद ना आए तो स्किप भी कर सकते हैं अब हम इसमें एक कप कटा हुआ हरा प्याज मिला लेंगे अब इसमें हम दो कप पानी मिलाएंगे अब इसमें हम एक चम्मच नमक ऐड करेंगे दोस्तों हम नमक लास्ट में इसलिए मिला रहे हैं क्योंकि दही के पेस्ट के साथ नमक मिलाकर पकाने से दही फटने लग जाता है अब इसमें एक चौथाई चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला मिला लेंगे अब इसे 10 मिनट तक ढककर धीमी आंच पर पकने देंगे लीजिए हमारी सब्जी तैयार है इसे हरे धनी से गार्निश करेंगे सबसे हेल्दी और टेस्टी सब्जी तैयार है एकदम परफेक्शन के साथ जरूर बनाइए खाइए और खिलाइए पसंद आए तो कमेंट लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ